المتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى لتؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى صدق الله مولانا العظيم صدق وكلمنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله حمد الصلاة کے بعد انتہائی عزت و تقدیم کے لائق زیب سے زیادہ ایک معزمیہ انتہائی لائب قدیم و تقدیم صاحبزادگان والا شان معزز دین علماء و مشائخ اور آستان جنت نشان معظم آغاز شریف کے روح پرور محفانۂ محبت میں عشق و مستی کی خیرات حاصل کرنے کے لیے آنے والے معزز عزیز و دوستو میری اور آپ کی شاعش منتی کی معراج ہے کہ آج ہم اس ہستی کے قدموں میں حاضر ہوں کہ جو محبوب خدا بھی ہیں محبوب مصطفیٰ بھی ہیں اور محبوب پیر سے آتے ہیں اللہ رب العالمین ہمیں ان کے علمی روحانی اور فکری فضلات سے ایسی جوڑیاں معمول کر کے واپس لوٹنے کی سعادت عطا فرمائی قبلہ حضرت صاحب کے حکم کی تعمیل میں ہوں جیسا ایک ادنا سا تجرب آپ سے ماہ گفتگو ہے اور ان تمام اہل علم سے جو یہاں موجود ہیں اس گزارش کے ساتھ سے وہ میری غلطیوں سے سب سے نظر فرمائیں گے چند لمحے آپ سے گفتگو کرنے کی جسارت کر رہا ہوں قرآن کریم فرمان مجید کی جو آیات مقدسہ حضرات کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اس کی روشنی میں 15 منٹ کے اندر یہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا کہ تصوف کس چیز کا نام ہے تصوف کا تعارف کیا ہے اور یہ سلسلہ نور جس سے میں بھی وابستہ ہوں آپ بھی وابستہ ہوں اس سلسلہ نور کی پہلی گھڑی کون سی ہے اور سلسلہ نور سے وابستہ ہونے کے دنیوی اور اخروی فوائد کیا ہے آج جب تصوف کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو کوئی کہتا ہے کہ یونان کے فلسفے سے متاثر ہو کر کوئی کہتا ہے کہ یہ ہندوستان میں ہندو پنڈتوں کے رسم و رواج سے متاثر ہو کر کچھ لوگوں نے یہ تصوف کے نام پہ اس کو پیش کر دیا اور اپنے اپنے سلسلے بنا لیے کوئی اسے شریعت سے متصادم ایک الگ رستہ قرار دیتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے کوئی کچھ کہتا ہے کوئی اسے شریعت مخالف ایک تحریک کا نام دیتا ہے کوئی اسے دین سے الگ ایک سڑک بتاتا ہے لیکن اگر دیانتداری کے ساتھ قرآن و سنت نے نجات اور فلاح کے جس رستے کا تعین کیا ہے ایک طرف اسے رکھا جائے اور دوسری طرف اکابر اولیاء اللہ اور اکابر صالحین کی مستند کتب تصوف کو سامنے رکھ کر اور ان کے زاویہ عمل کو سامنے رکھ کے فیصلہ کیا جائے تو ایک جملے میں یہ فیصلہ دیا جا سکتا ہے کہ قرآن و سنت نے نجات اور فلاح کا جو رستہ بتایا ہے اس رستے کی عملی تصویر کا نام تصوف ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی مشہور حدیث مبارکہ ہے جس سے شاہ ولی اللہ علیہ الرحمانی اور دیگر اکابر اولیاء اللہ نے تصوف کی دلیل پکڑی ہے اور یہ وہ حدیث ہے جسے علماء یہاں حدیث جبرائیل کہا جاتا ہے کہ جبریل امین انسانی شکل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور
तीन सवाल किए, या रसूल अल्लाह इस्लाम क्या है, या रसूल अल्लाह ईमान क्या है, और या रसूल अल्लाह एहसान क्या है। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तीनों के जवाब इरशाद फरमाए। जब पूछा गया कि इस्लाम क्या है तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने आमाले सालिहा का जिक्र फरमाया। जब पूछा गया कि ईमान क्या है तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अकायदे हक्का का जिक्र फरमाया। और जब पूछा गया कि एहसान क्या है तो मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अंता अब्दुल्लाह व अन्नका तरा। ये अकीदा भी दुरुस्त हो अल्लाह की वहदानियत पर और पैगंबरान किराम की नबूवत और रिसालत पर, जन्नत और दोज़ख पर, हश्र और नशर पर भी ईमान हो, नमाज और रोजा और हज और ज़कात की पाबंदी भी हो, लेकिन इसके साथ साथ इस अकीदे और अमल का नूर दिल में यूं उतर चुका हो कि तू नमाज इस तरह पढ़े गोया कि तू रब के जन्नों को अपनी आंखों से देख रहा है। फइन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक। और अगर ये मुकाम नसीब ना हो सके तो फिर कम अज कम इस सीढ़ी पे तो चढ़ आ कि तेरे दिल को ये यकीन हो कि मेरा रब मुझे देख रहा है। शाहरुल्लाह मोहदी से देख ही रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इसमें जो पहले सवाल का जवाब था वो फिक्र की बुनियाद है, इस्लाम का जवाब, और जो ईमान का जवाब था वो अकायद की बुनियाद है। और जो फरमाया अल्लाह अल्लाह अन्ना का तराहु फइल्लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, ये हजरत जुनैद बगदादी हो या सिर्फ सख्ती हो, हजरत गौसे आजम हो या ख्वाजा अली नवाज हो, हजरत बाबा फरीदुद्दीन बिन शकर हो या निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही हो, और हुजूर पीर सियाद लाजवाल अली नवाज हो, या हजरत ख्वाजा मौजम अल हक वल मिल्लत व दीन हो, अंता अब्दुल्लाह का अन्ना का तराव के अल्फाज ये बता रहे हैं कि अगर फिक्र में इमाम आजम अबू हनीफा नौमान बिन साबित फिक्रियात के मुबल्लिग और उनके मुनफ़िद रहे हैं, और अकायद के अंदर इमाम अबू मंसूर मातुरिदी और इमाम अबुल हसन अशरी खड़े नजर आते हैं, तो अन्ना अब्दुल्लाह का अन्ना का तराव के मकाम पर खुद फायद होकर दूसरों को इस रस्ते में चलाने के लिए रब ने हुजूर की सियाद में उनके गुलामों की नियुक्ति लगाई। तसव्वुफ तज़किया बातिन का नाम है। तसव्वुफ उन इबादात के नूर को अपने दिल की गहराइयों तक उतारने का नाम है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली जिंदगी में हमें इसकी तस्वीर कैसे नजर आती है, आज अगर हम अपने मुआशरे का जायजा लें, मैं चूंकि अपने जैसे अवाम भाइयों से मुखातब हूँ, मशायख और उलमाए किराम जो तजुर्बा फरमाए वो मेरे मुखातब नहीं है, इसलिए मैं अपने जैसे भाइयों से ये बात अर्ज कर रहा हूँ कि आज हमारे मुआशरे में हर तरफ नफसानियत के गलबे की सूरत में जो बीमारियाँ हमारी रूह तक सिरायत कर चुकी हैं, उनमें इंतकाम की बीमारी, उनमें हसद की बीमारी, उनमें दूसरे के मकाम और मरतबे से जलन की बीमारी, उनमें दूसरों के हक में बदखाही की बीमारी, दूसरों की टांगें खींचने की फिक्र है, दूसरों को नीचा दिखाने की धुन है, और इसमें वो लोग भी गिरफ्तार हैं जो सुबह उठ के तहज्जुद भी पढ़ते हैं, जो पांच वक्त के सफ़े अव्वल के तकबीर तहरीमा के साथ पाबंदी से नमाजें अदा करने वाले पक्के नमाजी भी हैं, वो मस्जिद में नमाजी होते हैं और दुकान के गले में बैठ के अपने काउंटर पे खड़े होकर वो लोगों की जेबें उतरने वाले बेईमान ताजर भी होते हैं। तसव्वुफ किस चीज का नाम है? और या अल्लाह ने ये बताया कि सिर्फ मस्जिद की चार दीवारी में पहली सफ में तुम रब के बंदे नहीं हो, तुम दुकान के काउंटर पे भी रब की मखलूक हो, तुम बाजार अमल में भी रब की मखलूक हो, तुम अपने रिश्तेदारों से मामलात करते हुए भी रब के बंदे हो, तुम अपनी सिर्फ जलबतों में ही नहीं बल्कि अपनी खलबतों में भी अपने एक एक सांस के लिए आपने रब की बारगाह में कर जवाब दे। आइए इसका एक मंजर सीरत नबी से देखते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वाए तबूक से वापस तशरीफ ला रहे हैं, पानी खत्म हो गया, नबी करीम अलैहिस्सलाम से खिदमत में सहाबा हाजिर हुई, हुजूर वुज़ू के लिए पानी नहीं, ज़रूरियात के लिए पानी नहीं, मेरे करीम आका अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को एक और सहाबी को फरमाया सवारियों पे सवार हो जाओ, फलां तरफ सफर करना शुरू कर दो, इतना सफर कर चुकोगे तो तुम्हें एक खातून एक डाची पे बैठी हुई जाती दिखाई देगी। ये निगाह मुस्तफ़ा अलैहि तहियतु वस्सलाम की वो सारी
डाची भी देख ली, सवारी भी देख ली, उस सवारी के पास सामान मौजूद है वो भी देख लिया। फरमाया जाओ उस औरत को उस पानी समेत लेके मेरी बारगाह में ला दे। तामील हुक्म की गई। हजरत अली करमल्लाह तआला जब करीम गए उस औरत को पकड़ के ले आए, करीमा का इस्लाम उस्लाम ने फरमाया इसके मुश्कीजे में जो पानी है उसे प्याले में उलट दो, प्याले में उलट दिया गया। करीमा का इस्लाम उस्लाम ने दस्ते मुबारक रखा, पांचों उंगलियों से रहमत के फवारे जारी हो गए, बर्तन भर गए, इंसान सैराब हो गए, जानवरों को पिला लिया गया, सारी जरूरियात पूरी हो गई। अब मुबारक भैया क्या है, अगर हमें जिंदगी में किसी के सहारे की जरूरत पड़े तो सहारा लेके उसे यूं फेंक दिया जाता है जैसे टिश्यू पेपर को इस्तेमाल की बात करते हैं। एहसान फरामोशी की सूरत है, दूसरों से आपने मतलब निकालने के बाद उनकी तरफ पुष्ट कर लेने का जज्बा, ये हमारे अंदर। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तक किया इस बात को कि पहले अपना अमल कैसे वादे फरमाया। जब ये सारा मामला हो चुका तो कई माता रिश्तेदार ने एक चादर फैलाने का हुक्म दिया, चादर जमीन पे बिछा ली गई, फरमाया हमने इसका पानी पिया है, अब जितना कुछ हो सकता है इसको यह काम किया जाए। किसी ने खजूरों की मुट्ठी फेंक दी, किसी ने जौ की मुट्ठी फेंक दी, गठड़ी बांध के मेरे करीम नबी अलैहिस्सलाम उसे अता फरमा दी, बुढ़िया तेरे पानी का ये छोटा सा अजीब सा बदला है जो हम तुझे दे रहे हैं। अब बुढ़िया काफिरा है, गैर मुस्लिमा है, बैठ के कहती है ला आलम अन्नका साकिरन औ नबीय, मेरा दिल ये फैसला नहीं कर पा रहा कि ये नजर आने वाले तो जादूगर है या वाकई नबी है। अल्लाह अकबर, मेरे करीम माता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा रहे हो, बुढ़िया उठ के चली जाती है। मेरे भाइयों यही तसव्वुफ है। और आज अगर किसी को इस सवाल का जवाब न मिले कि आज दाता का विपक्ष के कदमों में इश्तेहारबाजी के बगैर भी लाखों दीवाने 24 घंटे क्यों मचलते रहते, आज हुजूर की सियार के आसमाने पे हालांकि हजारों तहरीकें चली और या अल्लाह से लोगों को दूर करने की, लेकिन हुजूर में आशिकान दिन ब दिन बढ़ता क्यों चला जा रहा है, तो उसे उसका जवाब इस हदीस में मिलेगा। उबिया ने कहा कि मुझे पता नहीं चल रहा कि ये साहिर है ये नबी है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक आलिया का तीर इस तरह निशाने पे पेवस्त हो चुका था कि अगला दिन आया तो बुढ़िया भी और बुढ़िया का पूरा कबीला भी तो तुम्हें मुस्तफा ने आगे कलमा ए तय्यबा पढ़ के दौड़ के ईमान से खतरा हो गया। यही नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मदीना मुनव्वरा का बाजार है, हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला उस सरकार के पीछे पीछे जा रहे हैं। करीम नबी अलैहिस्सलाम आगे, जिन्हें तसव्वुफ की अगली तस्वीर सीरत मुस्तफा की रोशनी में अर्ज कर रहा है कि तसव्वुफ अपने बदतरीन दुश्मन से भी हिम्मत होने के बावजूद इंतकाम न लेने का नाम है। खुद 3 दिन का भूखा होकर अपने आगे पड़ी हुई रोटी को उठाकर किसी मंगते की झोली में डाल देने का नाम तसव्वुफ है। अपने कातिल के गले में जाके हाथ डालने का और अपने कातिल के लिए अपने अमन के और मोहब्बत के बाजू खोल देने का नाम तसव्वुफ है। अपने चचा के कातिलों को हिम्मत होने के बावजूद सूली पे चढ़ाने की बजाय ला तसलीमा अलैकुम की नगीदे सुनाना तसव्वुफ है। सरकार गली में चले जा रहे हैं, पीछे हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक बद्दू आया, अपनी चादर इस तरह पकड़ ली दोनों किनारों से और ऐसे पीछे से चादर फेंकी नबी करीम अलैहिस्सलाम की गर्दन मुबारक पे वो चादर जाके पड़ गई। उसने पीछे से चादर के दोनों पल्लू ऐसे पकड़ के उनको मरोड़ना शुरू किया, इतना मरोड़ा उसको कि नबी करीम अलैहिस्सलाम का सांस मुबारक घुटने लगा और फिर उसने जोर से जो खींचा तो चादर का किनारा सरकार की गर्दन मुबारक के साथ इस तरह उसने रगड़ खाई कि सरकार की गर्दन मुबारक से लहू मुबारक फेंक गया। आस्ताना या मौजूदिया के हाजिर होने वाले सरकार के गुलामों और या अल्लाह की सीरत तय्यबा से इक्तिसाब फैज करने वाले शम विलायत के परवानों काबिले तवज्जो बात है, अगर मुझसे और आपसे कोई ऐसा अमल करे तो आज रात ने हाँ खाना है दिल पे एक नजर डाल के बताइए कि मेरा और आपका रद्द अमल क्या होगा। हमारी जुबान शोले उड़ेगी,
सकीम हो, हमारा इंतकाम का जोश उबर उबर के बाहर आने लगेगा। लेकिन कुर्बान जाऊंगे उस रिसालत मआब के दस्ते तसव्वुफ और सुलूक पर कि करीम आका इस्लाम ने गर्दन फेर के देखा है और ये अमल करने वाले की तरफ तरस्सुम फरमाया। अच्छा क्या बात, इतनी सख्ती का सबब क्या है, क्यों ऐसे पेश आए, हालत बताओ। अल्लाह अकबर। हदीस की किताबों में जुमला मौजूद है, उसने कहा मतरे कुफर कुफर ना बाशर, उसने कहा ए मोहम्मद जो कुछ तेरे पास है ये न तेरा है न तेरे बाप का है, इसमें तो मुझे भी अंदाजे गुफ्तगु मुलाजा हो, अल्फाज मुलाजा हो, अंदाजे तलब मुलाजा हो कि ऐसे मांगा जा रहा है जैसे धमकी दी जाती है। अंदाजे गुफ्तगु कितना रूखा है, कितना फीका है, कितना अदब और एहतराम से खाली है। लेकिन जब दिलों को बदलना हो तो सबसे पहले अपनी जात पे जब्त का मलका हासिल करना पड़ता है। मैं एक किताब में चंद दिन पहले एक बात पढ़ रहा था कि जिस बंदे ने सबसे पहले माउंट एवरेस्ट की चोटी को सर किया उसने 15 साल लगातार मेहनत की और 15 साल के बाद वो अपनी टीम लेकर माउंट एवरेस्ट की चोटी पे पहुंचा और पहला शख्स था। और उसे यूरोपियन हुकूमत ने बताया कि हुकूमत ने तोहफे भी दिए, मेडल्स दिए, सर के इजाज से नवाजा। उसने जब अपनी बायोग्राफी लिखी तो उसने एक बड़ा प्यारा जुमला लिखा उसमें जो दर हकीकत हमारे तसव्वुफ की जान है और सुलूक के सारे पैगाम को वो एक जुमला अपने अंदर समेटे हुए। उसने कहा कि लोगों सुन लो, बंदा ये दुनिया की चोटियां बाद में सर करता है, पहले अपनी चोटी सर करता है। जिसने अपनी चोटी को सर कर लिया उसके लिए दुनिया की कोई चोटी सर करना मामला नहीं है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने हजरत बिलाल कुशी रजी अल्लाह तआला को बुलाया, फरमाया बिलाल ले जाओ इसे और जाकर जितना ऊंटों पे बल्ला लादा जा सकता है ना उतना बल्ला इसे अता कर। वाकई ये ठीक कह रहे, मेरे पास अपना क्या है, मेरे पास तो जो भी है मेरे रब का अता किया, मेरे रब के अता नहीं। आखिरी बात अर्ज करके मैं अपनी गुफ्तगू को इसी नुक्ते पे समेटूंगा और अपने जैसे भाइयों का ये को यही पैगाम दूंगा कि साहिब उसके उसके आने वालों और या अल्लाह की इस आसमान जन्नत निशान पे हाजिरी देने वालों को हमारे इन बुजुर्गों ने, हमारे इन असलाफ ने, हमारे इन शुरूख ने अपनी अगली जिंदगी में हमें यही सबक दिया है कि सर किताब हो सर गर्द दर नार कुन रुए दिल रा जाने के दिलदार सबको की दुख को समझना चाहते हो तो अपने गैर व गजब पे अपनी इंतकामी जज्बे पे दूसरों के साथ बुरे सलूक से सुबह अदब से अपने आप को बचा लो तो तसव्वुफ की हकीकत समझ आ जाएगी। आखिरी हदीस रिवायत करने वाला हूँ और सीरत मुस्तफा अलैहि तहियत व सलाम के हवाले इसलिए दिए हैं कि कायनात के सबसे बड़े पीर का नाम मोहम्मद रसूल अल्लाह, जिनसे बड़ा कोई पीर कोई नहीं और मुरीदीन के लिए मेरे महबूब नबी के सहाबा की सीरतों जैसी रहनुमा सीरत और कोई। आखिरी बात जो अर्ज करने लगा हूँ ये भी इसी नुक्ते से अटैच है कि तसव्वुफ ज़ब्त नफ्स का और तज़किया बातिन का नाम है। तज़किया बातिन के उमूमी मफहूम में बिलखुसूस में इस वक्त जिसको ले रहा हूँ तो वो इंतकामी कार्रवाई, अदावत, दुश्मनी, नफरतें, कदूरतें, इनसे अपने दिल को साफ कर लेने का नाम। नबी करीम अलैहिस्सलाम के एक सहाबी हजरत फुदाला बिन उबैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी आप बीती बयान फरमाते हैं, हालत कुफर का वाकया बयान करते हैं कि मैंने एक बंदे का मक्के में कर्ज देना था, पास पैसे नहीं थे, मैं बड़ा परेशान था कि कर्ज कैसे दूं। एक दिन उसने मुझे बुलाया, उसने कहा मैं तेरे जिम्मे एक काम लगाना चाहता हूँ, अगर ये काम तू कर दे तो कर्जा भी तेरा माफ कर दूंगा और कर्जा वापस लेने के लिए अपनी तरफ से तुझे और पैसे भी दूंगा, एक काम तेरे जिम्मे लगाना। फुदाला बिन उबैद कहते हैं मैं खुशी से फूल गया, मैंने कहा बताओ क्या काम है। उसने कहा ये लो खलियत, ये जहर है जो धोया हुआ है और चुपके से जाके माल अल्लाह सुम्मा माल अल्लाह इस नए नबी का खात्मा कर, इनको कत्ल कर दो तो कर्जा भी मुआफ और जो कहोगे तो देने के लिए तैयार। खुदाला बिन उबैद फरमाते हैं खंजर ले लिया मैंने, अपने तहबंद में उसको घस लिया और से निकाला में पहुंचा तो मैंने देखा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम
सलाम हवा के काम आए। तवाफ में कोई सोच लेकर वही फिक्र लेकर तवाफ का आदमी आपके साथ शामिल हो गया। आप आगे आगे हैं, मैं पीछे पीछे, अब कदम जरा तेज बढ़ा रहा हूँ इस फिक्र में कि सरकार के करीब हो जाऊँ, और जब इतना करीब पहुंच चुकूंगा कि पीछे से हमला मुमकिन होगा तो हमला कर दूंगा। करीब पहुंचे फरमाते हैं जब एक हाथ का फासला रह गया तो मैंने अपना हाथ खंजर की मुठ के ऊपर रखा कि अब खंजर निकालना हमला करता हूँ। उधर मेरा हाथ खंजर के रस्ते के ऊपर पहुंचा और उधर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने चेहरा अगर मेरी तरफ फेरा, मुस्कुराए और फरमाया खुदा का क्या सोच रहे हो, मा तुहद्दिसु फी नफ्सिक, खुदा का क्या इरादा है, क्या प्रोग्राम बना के आए हो, और मुस्कुरा भी रहे। मैं इस मकाम पे यही अर्ज करूंगा कि जिस जो कत्ल के इरादे से आया हो और फिर पता भी हो कि ये कत्ल के इरादे से आया है, उसकी तरफ देख के मुस्कुरा देना ये तसव्वुफ के सबसे बड़े पीर की सुन्नत है। दोबारा फिर से दोबारा फिर हर दफा सरकार मुस्कुरा पड़ते, पूछते क्या सोच रहे हो, फिर शर्म आ जाती, पीछे हट जाता। फरमाते जब चौथी बार आई ना तो मैं करीब हुआ तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने आप सिर्फ देख के आप मुस्कुराए नहीं है, मेरे आका ने चेहरा इधर मेरी तरफ किया है, मुझे देख के मुस्कुराए भी है और अपना रहमत वाला हाथ मेरे सीने पे फेरना शुरू कर दिया। अल्लाह आज वलिया अल्लाह के दामों से वाबस्ता होने में भी यही हिकमत है कि यहाँ बेअमल आता है तो बाअमल बन के जाता है, यहाँ पर वक्त आता है तो कुछ नसीबी के और सादत मंदी के चराग उसके माथे पे जल रहे होते हैं, यहाँ बेनमाज आता है तो नमाज की तलकीन होती है, बद किरदार आता है तो खुश अतवारी सिखाई जाती है। फरमाते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक मेरे सीने पे फेरा, हलफ उठा के कहते हैं खुदा की इज्जत की कसम, हाथ फिरने से पहले पूरे पूरे जमीन पर उनसे ज्यादा नापसंदीदा मेरे नजदीक कोई नहीं था, लेकिन कल्ब पे जब सरकार का हाथ मुबारक फिरा तो अब कैफियत ये थी कि मुझे सारी दुनिया में सबसे बढ़कर अगर कोई महबूब था तो चेहरा मुस्तफा था, सबसे बढ़कर अगर कोई जात प्यारी लगती थी तो वो जात मुस्तफा अली तहियत व सलाम। इसी शेर पे इख्तिताम करूंगा। शेख सादी रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया था मबिंदार सादी के राह मुस्तफा तमाम रफ्त जुज कर बे मुस्तफा, पर कहा कि तरीकत बजुद खिदमत खल्क ने व तस्बीह सजादा व दर्द ने و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين